कई बार इंसान अपने प्यार के लिए रो पड़ता है, वह अपने पार्टनर के लिए तड़प भी महसूस करता है। जैसे आपने इंसान को प्यार में रोते देखा है, वैसे ही यह पक्षी भी प्यार में रोता है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि यह पक्षी अपनी किसी प्रेमिका के लिए नहीं बल्कि चांद के लिए रोता है। यह पक्षी चंद्रमा से बेपनाह मोहब्बत करता है और उसके प्यार में तड़पता रहता है। इस पक्षी का नाम चकोर है, जो चंद्रमा के लिए रोता है। चकोर को लेकर भारतीय कवियों ने कल्पना की है कि यह सारी रात चांद की ओर देखता रहता है। भारतीय कवियों ने कल्पना की है कि यह पक्षी चंद्रमा की याद में आग के टुकड़े